अप्रैल था और लद्दाख एप्रिकॉट के फूलों से खिल उठा था। मैं खुद को उनमें खो चुकी थी, चलती मुस्कुराती जैसे एक नई जिंदगी मिल गई हो। सफ़ेद और गुलाबी फूल, हर शाख से जिंदगी झलक रही थी। हवा में एक फूल उड़ा और मैं बस देख रही थी, जैसे फूल मुझसे मिलने आए हो। मैंने उसे अपने हाथ से छुआ और मुस्कुरा दी। उस पल लगा, खुशियाँ बस छोटी छोटी बातों में ही छुपी होती है। लद्दाख ने उस दिन मुझे एक सुकून दिया, एक नई याद दी।